बैक टू माय चैनल ब्यूटीफुल ट्रेंड्स। आज के इस वीडियो में नेट ब्लाउज डिज़ाइन के आइडियाज़ देखने को मिल जाएंगे, तो आप लोग इस वीडियो को पूरा इंड तक जरूर देखना। वीडियो को स्किप मत करना, नहीं तो हो सकता है कि जो डिज़ाइंस आपको पसंद आने वाले हो आप उसे मिस कर दो। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना और मेरी चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो, और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लेना और ऑन नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लेना, ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक उनका नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप लोग सभी वीडियोस को सबसे पहले देख पाएँ और आपको कोई भी फ्यूचर वीडियो मिस ना हो। आगे इस वीडियो में आपको काफ़ी डिफरेंट स्टाइल्स में काफ़ी बेहतरीन नेट ब्लाउज डिज़ाइन के आइडियाज़ मिल जाएंगे। आप इस तरह के ब्लाउजेस को पार्टी फंक्शंस में वियर करने के लिए ट्राई कर सकते हैं। आपको इनमें से जो भी डिज़ाइन पसंद आए आप उस इमेज का स्क्रीनशॉट ले लेना और अपने टेलर को दिखाकर आप इस तरह के डिफरेंट स्टाइल्स में अपने ब्लाउज को स्टिच करवा सकती हैं। तो आप इसे ज़रूर से ट्राई करना और वीडियो को पूरा इंड तक ज़रूर देख लेना। सो फ्रेंड्स, एंजॉय दिस वीडियो एंड थैंक यू।